तो गाइस आज मैं फिर से लेकर आ चुका हूँ डेली कॉम्बो कोड। तो गाइस जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें। तो चलिए हम यहाँ पे डेली कॉम्बो कोड डालते हैं, यहाँ पे साइफर कोड। और गाइस जो लोग हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किए टेलीग्राम ज्वाइन कर लें, क्योंकि वीडियो आने से पहले उस पर साइफर कोड डाल देता हूँ मैं। यहाँ पे आना है और यहाँ पे क्या लिखना है, डॉट डॉट डैश डॉट डॉट डैश डॉट, ठीक है। फिर डॉट डॉट डैश, ठीक है। फिर इसके बाद डैश डॉट डॉट डैश डॉट डॉट डैश डॉट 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 डैश, ठीक है। फिर डैश डॉट डॉट, और यहाँ पे मुझे डेली का रिवॉर्ड मुझे मिल चुका है। तो गाइस आप लोग भी लीजिए। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पे देख सकते हैं डेली रिवॉर्ड भी ले लेता हूँ 1 मिलियन, ठीक है। और यहाँ पे वीडियो भी आया है, अगर आप लोग इसे भी देखकर वाचिंग करना चाहते हैं कर सकते हो। और ये आपको 1 लाख कॉइन्स 1 घंटे के बाद मिलेगा। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।